किसी भी वीडियो को इमर्सिव या अट्रैक्टिव बनाने के लिए जो चाहिए वो है साउंड इफ़ेक्ट्स। और मैं आज उसी साउंड इफ़ेक्ट के 3 इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करूंगा जो मेरे खुद के फेवरेट हैं। जैसे कि ये फर्स्ट वॉकी टॉकी। जैसे कि आप अपने टॉकिंग हेड वीडियोस में कॉमेडी पंचेस या फिर स्पेशल पंचेस के लिए यूज़ कर सकते हो और अपना दिमाग लगाओ, सब मैं ही बता दूं। तो अभी चेक कर रहा हूँ मेरा दिमाग काम कर रहा है या नहीं, क्योंकि लैपटॉप तो साथ दे रहा है एंड आई एम लविंग इट। कैसे साथ दे रहा है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और वॉकी टॉकी इफेक्ट आप इजीली क्रिएट कर सकते हो। सीधे चले जाना है प्रीमियर प्रो में। प्रीमियर में जाकर आपको सिंपली इफेक्ट कंट्रोल में सर्च करना है मल्टीबैंड कंप्रेसर और उसे ड्रैग करके अपने क्लिप पर डाल देना है और इफेक्ट कंट्रोल में जाकर एडिट पर क्लिक कर देना है। एडिट पर क्लिक करने के बाद ड्रॉप डाउन मेन्यू से वॉकी टॉकी को सिलेक्ट कर लेना है। बन गया वॉकी टॉकी इफेक्ट एंड दिस इज जस्ट वन क्लिक। एंड माई सेकेंड फेवरेट इफेक्ट इज एनालॉग डिले, जो कि मैं खुद प्रेफर करता हूँ और यूज़ करता हूँ अपने बहुत सारे वीडियोस में। एनालॉग डिले को आप सिंपली वन क्लिक में यूज़ कर सकते हैं। प्रीमियर में जाकर सीधा इफेक्ट कंट्रोल में एनालॉग डिले सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है, डिले बैठ जाएगा। मुझे ना इससे ज़्यादा पसंद है लो पास। ये एक ऐसा इफेक्ट है जिसे हम क्रिएटिवली यूज़ कर सकते हैं। इससे ना ऑडियो के हाई पॉइंट्स दब कर नीचे आ जाएंगे, साउंड इफेक्ट के डेप्थ को समझाने में और दूर से पास आ रही आवाज़ को समझाने में। पानी के अंदर वाले सीन के साउंड के लिए आप यूज़ कर सकते हो। वैसे मैं पानी के अंदर वाला सीन नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पास GoPro नहीं है, सिर्फ प्रीमियर प्रो है। तो सिंपली प्रीमियर प्रो में जाकर इफेक्ट कंट्रोल में लो पास सर्च करके ड्रैग करके डाल दूंगा। बट हमें ये पूरे ऑडियो में नहीं चाहिए, तो सिंपली इफेक्ट कंट्रोल में जाकर कट ऑफ वैल्यू पर की फ्रेम्स लगाकर कट ऑफ वैल्यू को कम करके थोड़ा क्लिप को आगे ले जाकर ज़्यादा कर देंगे तो एनिमेशन क्रिएट हो जाएगा। तो ये थे मेरे फेवरेट 3 इफेक्ट। अगर आपको पसंद आए तो यूज़ कर लेना।